Hello students, good morning. How are you all? I hope you all are fine and doing well at your home. Today in this video we are going to learn standard 6 and very important chapter of social studies, and that is local self-government, and it is chapter number 6 and it's the first video. This chapter is very lengthy, but I must say that it's very interesting and it's very important chapter, because the same thing you will learn in the 7th standard, but this is the base. Okay, if you don't know the things, then you cannot go to the further step. So this is very important chapter. So first thing is that local self-government. Self matlab khud ka. Local. Now the question is that ma'am, what is the local? So local means we have the local government. Like if we are living in the village, so we have that particular government. If we are living in the city, so we have. If you are living in district, so we have taluka, so that is local self-government. And government, now you know very well that a part or unit you are member, okay, with the members one committee is there, with the help of the member one committee is like organized, so that is called government, that we have already discussed. So you are aware of our government. Okay, means if we are living in the state government, we are living in Gujarat, so we have Gujarat government. And one more thing is that we are living in India, so we have central government. Okay, types of government and the level of government. We have already discussed that if we are living in the district, so we have district government. Then taluka government, state government, and we must say that central government. So basically two types of government are there if we are talking, so union, or we can say central government, and one is state government. Now let us study about the local government of our area. Let us know how local administrative function work. We'll have to learn about our government, means we can say local administrative system. Okay, and how they works or how they functions, which are the functions of the local government, okay, and how they work, that we'll have to see in this chapter. So this diagram is very important as far as local government. It is also called panchayati raj. If you are living in the village, to aapne suna hoga panchayat ghar, okay, gram panchayat, like that. So generally local government, we can divide the local government into two parts. Which are they? So first one is village administration and second one is city administration. Means jo village mein rehte hai un logo ka administration karna, matlab management karna, and those who are living in the city, so city ka management karna. Now on the second step, we can divide the village administration into three parts. First one is village administration, second one is taluka administration, and third one is district administration. And if we are talking about the city administration, so we can divide in the municipality number one, or we can say A, and we have corporation, right? You know about municipality and corporation. Okay, for example, if we are talking about the cities, okay, so we have SMC, Surat Municipal Corporation, then AMC, Ahmedabad Municipal Corporation, okay, Gandhinagar Municipal Corporation, like that, GMC, okay. So we will later on discuss that same thing in the upcoming slides. So this is very important as far as the local government is concerned, or Panchayati Raj is concerned. Basically we can divide the local government into how many types of administration? So two types of administration. One is village administration, and on the next stage we can divide the village administration into village, taluka and district. Second one is city administration, and on the next stage we can divide the city administration into municipality and corporation, right? Now Panchayati Raj, this diagram is also very important. So we have accepted three tier system work at the Panchayati Raj. Very important question, and even it will be there in fill in the blanks and even true false also, that which kind of system we have accepted in the Panchayati Raj. So we have accepted three tier, matlab three layers, okay, we can say three stages system we have accepted in the Panchayati Raj. So which three levels are there? So Panchayati Raj at village level, so sabse chota hota hai gram, means we can say village. So you can see here gram panchayat.
ओके देन तालुका पंचायत एट तालुका लेवल, ग्राम से बड़ा तालुका, सो द गवर्नमेंट और वी कैन से द एडमिनिस्ट्रेशन विच इज वर्किंग एट द तालुका लेवल, इट इज कॉल्ड तालुका पंचायत एंड डिस्ट्रिक्ट पंचायत एट डिस्ट्रिक्ट लेवल. सो वी हैव थर्ड डिस्ट्रिक्ट पंचायत विच इज वर्क ऑन द डिस्ट्रिक्ट लेवल. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस. फर्स्ट कम्स ग्राम लेवल और विलेज लेवल, सो ग्राम पंचायत. सेकेंड पार्ट एट तालुका लेवल, सो तालुका पंचायत. एंड थर्ड विल बी डिस्ट्रिक्ट पंचायत, सो एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल. इट्स वेरी इजी, ओके सिंपल. यू कैन सी हियर ग्राम पंचायत एट ग्राम लेवल, तालुका पंचायत एट वी कैन सी हियर विलेज लेवल. हियर वी हैव तालुका पंचायत, सो तालुका लेवल, एंड डिस्ट्रिक्ट पंचायत, सो डिस्ट्रिक्ट लेवल. ओके डिस्ट्रिक्ट पंचायत मीन्स इन शॉर्ट पंचायती राज में इतना आएगा, ग्राम पंचायत, तालुका एंड डिस्ट्रिक्ट पंचायत. एंड विल हैव टू लर्न ऑल थ्री पंचायती राज सिस्टम इन डिटेल इन दिस वीडियो. सो एडमिनिस्ट्रेशन रन बाय द रिप्रेजेंटेटिव इलेक्टेड बाय पीपल एट द लोकल लेवल इज कॉल्ड लोकल सेल्फ गवर्नमेंट. इट्स ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट द क्वेश्चन, इट विल बी देयर एज अ फॉर्म ऑफ शॉर्ट क्वेश्चन दैट वॉट इज अ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट. सो एडमिनिस्ट्रेशन मतलब वी कैन से मैनेजमेंट, ओके मैनेजमेंट रन्स बाई रिप्रेजेंटेटिव. नाउ वॉट इज रिप्रेजेंटेटिव, मतलब हमारे द्वारा जो हम लोग चूज करते हैं, ओके दे आर कॉल्ड रिप्रेजेंटेटिव, हमको रिप्रेजेंट करने वाले. इलेक्टेड बाई द पीपल एट लोकल लेवल, सो विच थ्री लोकल लेवल वी हैव डिस्कस, सो एट विलेज लेवल, देन तालुका लेवल एंड डिस्ट्रिक्ट लेवल. सो इट इज कॉल्ड लोकल सेल्फ गवर्नमेंट. दीज इंस्टीट्यूशंस आर कॉल्ड लोकल सेल्फ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन. मीन्स द इंस्टीट्यूशन मीन्स वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दैट ग्राम पंचायत का है, ओके तालुका पंचायत एंड डिस्ट्रिक्ट पंचायत. सो दे आर कॉल्ड लोकल सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन. ग्राम पंचायत, तालुका पंचायत एंड डिस्ट्रिक्ट पंचायत बिलोंग टू विलेज लोकल सेल्फ गवर्नमेंट. डोंट गेट कन्फ्यूज. सो एज फार एज द लोकल सेल्फ गवर्नमेंट इज कंसर्न वी हैव थ्री पार्ट्स लाइक ग्राम पंचायत, तालुका पंचायत एंड डिस्ट्रिक्ट पंचायत. पंचायत ने एज फार एज सिटी लेवल इज कंसर्न वी हैव टू पार्ट्स, म्यूनिसिपालिटी एंड कॉरपोरेशन, राइट. सो एज फार एज ग्राम पंचायत इज कंसर्न वी हैव थ्री लेवल्स, ग्राम पंचायत, तालुका पंचायत एंड डिस्ट्रिक्ट पंचायत. एंड एज फार एज सिटी लेवल इज कंसर्न वी हैव टू बेसिक लोकल सेल्फ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, दे आर म्यूनिसिपालिटी एंड कॉरपोरेशन. नाउ इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दैट पंचायती राज इन इंडिया स्टार्टेड फ्रॉम बगादरा विलेज एट नागपुर डिस्ट्रिक्ट इन राजस्थान ऑन 2 अक्टूबर 1959. मतलब सबसे पहले इंडिया में पंचायती राज ये जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट सिस्टम है, हु एक्सेप्टेड, कौन से स्टेट ने वो एक्सेप्ट की, तो इंडिया में सबसे पहले एक विलेज है बगादरा विलेज, ओके कहाँ पे है, तो नागौर में है, नॉट नागपुर, इट वॉज द मिस्टेक, नागौर डिस्ट्रिक्ट है. एंड दैट नागौर डिस्ट्रिक्ट इज सिचुएटेड इन राजस्थान. सो विच विलेज, सो बगादरा विलेज. विच डिस्ट्रिक्ट, सो नागौर डिस्ट्रिक्ट. एंड वेर इट इज सिचुएटेड, सो इट इज इन द राजस्थान स्टेट. एंड वेन दे एक्सेप्टेड, सो 2 अक्टूबर 1959, सो 2 अक्टूबर यू नो वेरी वेल गांधी जयंती, राइट. सो दे हैड एक्सेप्टेड ऑन 2 अक्टूबर 1959, ओके बगादरा विलेज, नागौर डिस्ट्रिक्ट एंड राजस्थान स्टेट. सो वेन इट वॉज इम्प्लीमेंटेड इन गुजरात, सो दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. सो पंचायती राज वॉज इम्प्लीमेंटेड फ्रॉम 1 अप्रैल 1963 इन गुजरात. सी फर्स्ट टाइम एक्सेप्ट हुआ 1959 में, और गुजरात में कब हुआ, तो 1 अप्रैल 1963 में हुआ. डोंट गेट कन्फ्यूज इन इट. You can see in figure that Gram Panchayat is the base of all the government. You can see here ki Gram Panchayat sabse niche hai. So we can say it is the base of all the structure of the government. Taluka Panchayat is above it. You can see Gram Panchayat ke upar Taluka Panchayat. The district Panchayat is above the Taluka Panchayat. You can see here that the district Panchayat is above the Taluka Panchayat. After the state government is there which runs the administrations. Means above the district government we have the state government who runs the which runs the administration at the state level. And administration of the Gujarat is carried out by the government of Gujarat. You know very well that we are living in Gujarat state, so definitely the state government of Gujarat carries out or runs the administration in the Gujarat.
अवर कंट्री इज गवर्नड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट. तो स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर है सेंट्रल गवर्नमेंट विच इज लाइक एप्लीकेबल और रन द एडमिनिस्ट्रेशन इन होल कंट्री मीन्स इन इंडिया. अवर कंट्री इज गवर्नड बाय द लोकल गवर्नमेंट. दस ग्राम पंचायत इज द बेस ऑफ ऑल द गवर्नमेंट मीन्स एज फार एज ऑल दिस टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट इज कंसर्न विच इज द बेस फॉर्म. सो ग्राम पंचायत इज बेस्ड बेस फॉर्म. ग्राम पंचायत इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट यूनिट इन द इंस्टीट्यूशनल ऑफ लोकल मीन्स एज फार एज द लोकल एडमिनिस्ट्रेशन इज कंसर्न. सो ग्राम पंचायत प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट रोल. सो यू कैन सी सबसे यू हैव टू राइट फ्रॉम द लोअर लेवल टू अपर लेवल. तो फर्स्ट कम्स ग्राम पंचायत, अबोव इट तालुका पंचायत, उसके ऊपर डिस्ट्रिक्ट, देन स्टेट गवर्नमेंट. सो पर्टिकुलर स्टेट हैज़ वन गवर्नमेंट, इट इज़ कॉल्ड स्टेट गवर्नमेंट. गुजरात गुजरात गवर्नमेंट, राजस्थान राजस्थान गवर्नमेंट, महाराष्ट्र महाराष्ट्र गवर्नमेंट. और स्टेट गवर्नमेंट की भी बॉस दैट इज सेंट्रल गवर्नमेंट विच वी कैन से यूनियन गवर्नमेंट. ओके, जो न्यू दिल्ली से है वो. एंड एज फार एज सेंट्रल गवर्नमेंट तो हमें मिलेंगे यहाँ पे PM मतलब प्राइम मिनिस्टर. स्टेट गवर्नमेंट है तो CM चीफ मिनिस्टर. ओके, लाइक दैट. देन वेरी इंपॉर्टेंट ग्राम पंचायत. सो हाउ इट इज लाइक फॉर्म. तो फॉर्मेशन क्या है और उसका कंपोजिशन कैसे होता है वो. सो ग्राम पंचायत इज कंपोज्ड इन द विलेज हैविंग द पॉपुलेशन फ्रॉम 500 to 25,000. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट यू हैव टू रिमेंबर द पॉपुलेशन मतलब कितने लोग रहते हैं उसके हिसाब से जो भी है वो क्लासीफाई होता है कि वो ग्राम पंचायत को बिलोंग करेगा, तालुका पंचायत को बिलोंग करेगा या तो डिस्ट्रिक्ट पंचायत को. तो जो विलेज की पॉपुलेशन 500 से लेकर 25,000 तक के बीच में है दे हैव लाइक ग्राम पंचायत. देर आर मिनिमम 8 एंड मैक्सिमम 16 कैंडिडेट्स इलेक्टेड ऑन द बेसिस ऑफ पॉपुलेशन इन द ग्राम पंचायत. इट्स अगेन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. सो एज फार एज द पॉपुलेशन बिटवीन 500 to 25,000 तो उन लोगों के रिप्रेजेंटेटिव होंगे वो. ये स्ट्रेंथ कितनी है उसके हिसाब से, सपोज 20,000 है तो उसके हिसाब से जो भी होगा वो डिसाइड होगा. सो मिनिमम कितने मेंबर्स होने चाहिए मतलब कम से कम 8. ओके, और मैक्सिमम मतलब 16 से ज़्यादा कैंडिडेट होने चाहिए. नहीं, यू कैन सी हियर 8 से डबल होके 16. तो मिनिमम 8 एंड मैक्सिमम, और इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट द मैक्सिमम, सो 16 कैंडिडेट्स मस्ट बी इलेक्टेड ऑन द बेसिस ऑफ पॉपुलेशन. सी फिर 5,500 होगी तो 8 और 16 नहीं आएंगे. सो दे हैव देयर प्रोसेस. अगेन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हेड ऑफ द ग्राम पंचायत इज कॉल्ड सरपंच. जो ग्राम पंचायत का हेड है, बॉस है, उसको क्या बोलेंगे. सो इट इज कॉल्ड ही और शी इज लाइक नोन एज सरपंच. सरपंच एज वेल एज अदर कैंडिडेट्स ऑफ ग्राम पंचायत आर इलेक्टेड आफ्टर एवरी 5 years. यू नो वेरी वेल दैट आफ्टर 5 years वी हैव इलेक्शन प्रोसेस. सो एज द टर्म ऑफ 5 years विल गेट ओवर देन द न्यू कैंडिडेट विल बी सिलेक्टेड फॉर द ग्राम पंचायत. वोटर्स इलेक्टेड सरपंच थ्रू द डायरेक्ट वोटिंग. सी डायरेक्ट वोटिंग से वो लोग क्या करेंगे, जो सरपंच है उसको इलेक्ट करेंगे मतलब चूज करेंगे. वार्ड मेंबर्स आर इलेक्टेड बाय द वोटर्स ऑफ कंसर्न वार्ड्स. नाउ व्हाट इज वार्ड मतलब सपोज हमारा एक विलेज है, ए विलेज है, ये यहाँ पे ए विलेज. तो ए विलेज को हम लोग अलग अलग पार्ट्स में, सब पार्ट्स में डिवाइड करेंगे विच इज कॉल्ड वार्ड. इफ यू आर टॉकिंग अबाउट, इफ यू आर अवेयर अबाउट द थिंग, तो जो SMC है उसके भी वार्ड्स है. ओके, नॉर्थ वार्ड है, साउथ वार्ड है, नॉर्थ ईस्ट वार्ड है. सो डिफरेंट डिफरेंट वार्ड्स आर देयर मीन्स पार्ट्स, अकॉर्डिंग टू द पार्ट्स उसके वार्ड्स बनाए जाते हैं लाइक दैट. द ग्राम पंचायत इलेक्शंस आर नॉट कॉन्टेस्टेड बाई द पॉलिटिकल पार्टी और ऑन द सिम्बॉल ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी. मतलब जो ग्राम पंचायत है हमने अभी ही डिस्कस किया कि वो डायरेक्ट वोटिंग होती है, तो उसके अंदर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, फॉर एग्जाम्पल भाजपा है, कांग्रेस है, या तो तृणमूल कांग्रेस है, या तो कोई भी पार्टी है, वो वहाँ पर पार्ट नहीं ले सकती है. एंड इवन द सिम्बॉल्स आर ऑल्सो नॉट देयर. मतलब आपको पता है कि लॉटस का है, फिर थम है, वॉट एवर द सिम्बॉल्स आर देयर. सो इट इज़ नॉट एप्लीकेबल बिकॉज वी हैव हियर द डायरेक्ट इलेक्शन. आपको क्या करना है, आपका नेम लिखवाना है, फिर आपके नेम के सामने जो वोटिंग डायरेक्ट वोटिंग होगा. देन द एडमिनिस्ट्रेशन. सो द सरपंच एंड द मेंबर्स ऑफ द ग्राम पंचायत टूगेदर डिसाइड द वर्क्स डेवलपमेंट बाई मेकिंग रीसॉल्यूशंस ऑफ द डेवलपमेंट. ओके, नॉट ओनली द सरपंच बट उसके साथ जितने भी वार्ड मेंबर्स है, इलेक्टेड मेंबर्स है, दे टूगेदर थिंक अबाउट द डेवलपमेंट, हाउ दे कैन डेवलप द विलेज, वॉट आर द रिजोल्यूशंस,
ओके वो कैसे करके सॉल्व करेंगे वो. देन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, तलाटीकम मंत्री इज अपॉइंटेड बाय द गवर्नमेंट. ओके ग्राम पंचायत है, सो हेड ऑफ द ग्राम पंचायत इज कॉल्ड सरपंच, बट जो भी लेटर ऑन वी विल डिस्कस सी. एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क करना है, सो ही और शी हैंडल द एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क, कलेक्ट द टैक्सीज, मेक रिपोर्ट ऑफ ग्राम पंचायत एंड प्रिपेयर ग्राम पंचायत फॉर्म्स एंड कीप रिकॉर्ड्स ऑफ बजटरी अकाउंट. मीन्स इफ यू आर टॉकिंग अबाउट ग्राम पंचायत, तो हेड ऑफ द ग्राम पंचायत इज सरपंच, बट फाइनेंशियल हेड पूछे आपको या तो एडमिनिस्ट्रेटिव हेड. सो वी हैव तलाटी कम मिनिस्टर. देखो डोंट गेट कंफ्यूज, सिंपल हेड पूछे ग्राम पंचायत का तो सरपंच, या तो फाइनेंशियल हेड अदरवाइज एडमिनिस्ट्रेटिव हेड पूछे तो वो सरपंच नहीं होगा. देन हु इज द एडमिनिस्ट्रेटिव हेड ऑफ द ग्राम पंचायत, सो तलाटी कम मिनिस्टर. ओके उसका काम क्या है, तो जितना विलेज के जो टैक्सेस है वो कलेक्ट करेंगे, ग्राम पंचायत के रिपोर्ट्स प्रिपेयर करेंगे और जो फॉर्म्स है वो स्टोर करेंगे, और रिकॉर्ड बर्थ रिकॉर्ड है, डेथ रिकॉर्ड है, वो सारा हैंडल कौन करेगा, तलाटी कम मिनिस्टर है वो करेगा, वो सरपंच हैंडल नहीं करेगा. मीन्स द थिंग्स विच आर रिलेटेड विद द रिकॉर्ड पर्पस और मनी पर्पस, तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल हेड ऑफ द ग्राम पंचायत इज कॉल्ड तलाटी कम मिनिस्टर. The office of the Gram Panchayat is called Village Secretariat. Okay. Then sources of income of the Gram Panchayat. तो अभी हमने बोला कि ये गाँव जो है उसका development करेगा तो पैसे कहाँ से लाएंगे. So water taxes, cleaning taxes, property taxes, shop taxes. जो गाँव में village में पानी आता है, फिर cleaning tax है, property tax है, okay, shop tax. So that are the sources of the income. देन ग्रांट गिवन बाई द स्टेट गवर्नमेंट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट, जो भी पर्टिकुलर विलेज है ना उन लोगों को ग्रांट दी जाती है, मतलब मनी दी जाती है. सो हु गिव दैट मनी, सो स्टेट गवर्नमेंट एंड इवन सेंट्रल गवर्नमेंट. नाउ फंक्शंस, मतलब कैसे वर्क करेंगे. सो गिविंग द हाउस नंबर, जितने भी हाउसेज है विच आर लाइक सिचुएटेड इन द पर्टिकुलर विलेज, सो दे गिव द नंबर्स टू द हाउस. They give the numbers to the house. Then arrangement of the household and drinking water. So how to provide drinking water to each and every house. So that is the work of the Gram Panchayat. Making roads, paths in the village. Roads and paths, matlab small roads in the village. Cleaning of village street and disposal the dirty water. Disposal matlab usko bahar nikala. Kaise dirty water ko drainage system se bahar nikalenge, and even the things which are connected with the cleaning of the village, that is the work of Gram Panchayat. Then maintenance of the public property, means garden is there, small garden or primary school, so that is maintenance of that thing. Maintenance of health related facility in the village, आपको पता है कि वहाँ पे एक छोटी सी dispensary जैसा होता है, so maintenance of that thing also. Then lightning arrangement in the village, street light जो है उसका arrangement करना. Education facilities including primary education at the village, awareness propagation, मतलब कैसे aware करने के लिए programs arrange करने हैं. And primary education मतलब 1 to 8, okay, primary schools होती है for to means to provide the education facility also. Planning of the village development, how to develop the village, so that planning is also very important. Then maintenance of the crops and pasture in the village, जो भी pasteurization है या तो crops है, आपको पता होगा कि वहाँ पर tractors या तो जो threshers है उसकी facility available नहीं होती है, अगर जो farmer है वो बहुत poor है तो वो जो ग्राम पंचायत है उसके पास से थोड़े पैसे लेके वो facility भी provide करेगी. मेंटेनेंस ऑफ द लैंड एसर्ट ऑफिसेस, जितनी भी तलाटीकम मंत्री या तो लैंड एसर्ट्स जो भी है जहाँ पे डेथ रिकॉर्ड या तो बॉर्न रिकॉर्ड, दैट इज द मेंटेनेंस फॉर दैट ऑल्सो. देन मेंटेनेंस ऑफ बर्थ एंड डेथ रजिस्टर, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, कितने की डेथ हो गई उसको रिमूव करना, बॉर्न हुआ उसको प्लस करना, सो दैट इज ऑल्सो द वर्क ऑफ ग्राम पंचायत, और वी कैन से फंक्शंस ऑफ ग्राम पंचायत. Okay, so I hope this Gram Panchayat part is clear to you, but still you have any doubts, so you can write in comment box. I'll try to solve your doubts and problems. And thank you for watching the video. Have a nice day.